अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप यू ऑल आर गुड। आई एम आल्सो फाइन अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे सुबह के 4:45 बजे मेरी आँख खुली थी और नमाज का टाइम निकल रहा था और जल्दी जल्दी से मैंने नमाज़ अदा की और उसके बाद कुरान पाक की तिलावत करने के बाद मैंने अपनी तस्बीह कंप्लीट की और उसके बाद मैं सो गई थी क्योंकि बच्चों की समर वेकेशन स्टार्ट हो गई हैं, तो इसलिए थोड़ा सा मुझे रिलैक्स मिल गया है कि मैं नमाज़ पढ़ने के बाद सो जाती हूँ, तो बाद में उठती हूँ तो बाद में सारे काम अपने स्टार्ट करती हूँ। तो उसके बाद मैं सो गई थी और तकरीबन 6:45 मेरी आँख खुली थी। तो उठते साथ ही मैंने अपने बालों को कॉम्ब कर लिया था, बाल समेट लिए थे। बहुत अच्छा लगता है सुबह सुबह जब इस तरह से दांत साफ़ करके और फेस वॉश करके उसके बाद मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर लेती हूँ और उसके बाद सन ब्लॉक लगा लेती हूँ। तो उसके बाद अपने बाल समेट लेती हूँ तो बहुत अच्छा लगता है ख़ुद को भी। ऐसे काम करना बहुत ईज़ी सा लग रहा होता है जब हम खुद भी थोड़ी सी नीट होती हैं तो बहुत अच्छी वाइब्स आ रही होती हैं। यहाँ पे मैं किचन में आ चुकी थी और मैंने आते साथ ही गर्म पानी रख दिया था क्योंकि हस्बैंड ने बोला था कि उन्हें गॉगल्स करने हैं, उनके गले में काफ़ी पेन है। तो मैंने पानी गर्म रख दिया था और उसमें नमक शामिल कर दिया था और उसके बाद मुझे उनके लिए सेवइयाँ बनानी थी क्योंकि उन्होंने कहा कि मेरा गला ख़राब है और मुझे मेरे एक सर हैं, उन्होंने बताया है कि आप दूध वाली सेवइयाँ खाएं तो उससे आपका गले को काफ़ी फ़र्क पड़ेगा, ठीक हो जाएगा। तो मैंने कहा चलें ठीक है, आप नाश्ता ना करें, तो मैंने फिर उनके लिए सेवइयाँ बना दी थी। साथ में मैंने बच्चों के लिए भी बना दी थी। मैंने कहा चलें एक टाइम में ही बना देती हूँ तो बाद में फिर मुझे दोबारा नहीं बनानी पड़ेंगी। किचन काफ़ी बिखरा हुआ था और मुझे समझ नहीं आ रही थी मैं काम कहाँ से स्टार्ट करूँ और कहाँ से नहीं करूँ, बर्तनों को कहाँ से वॉश करूँ। दरअसल मैं रात को किचन समेट कर ही सोई थी, लेकिन सुबह पता नहीं कहाँ से इतने बर्तन आ जाते हैं, समझ नहीं आती। क्योंकि रात को जब बच्चे फीडर पी के सोते हैं, एक तो वो फीडर हो जाते हैं और फिर जब सुबह नमाज़ के लिए मैं उठती हूँ तब भी उनको वो फीडर मांगते हैं, तो उस तरह से थोड़े बहुत बर्तन हो ही जाते हैं, कोई पानी के हो जाते हैं तो कुछ इस तरह से हो जाते हैं। तो सेवइयाँ बन गई थी। उसके बाद मैं यहाँ पे बटर बना रही थी, फ्रेश बटर बना रही थी क्योंकि बेटा मेरा छोटा जो है ना वो आलमंड बटर खाता है। जब बटर बन गया था उसके बाद मैंने फीडर बॉईल करने के लिए पानी चढ़ा दिया था और मेरा ये था कि चलें किसी तरह से थोड़ा सा तो मेस किचन का साफ़ हो। और बर्तन मैंने वॉश करने स्टार्ट कर दिए थे। बर्तन इतने ज़्यादा तो नहीं थे, थोड़े ही थे, थोड़े से हो जाते हैं बच्चों के दूध के कप्स और फीडर्स और इस तरह से बस जो सेवइयाँ बनाई थी तो उसके बर्तन थे। तो वीडियो पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और फ़ौरन ही मैंने अपने बर्तन समेट भी लिए थे क्योंकि उसके बाद भी मुझे काफ़ी काम थे। ये चीनी वाला डब्बा है, इसमें 1 किलो चीनी तो आ जाती है। इसमें मैं रखती हूँ ना तो फिर मैंने फिनिश हुई हुई थी चीनी, तो मैंने कहा मैं इसको वॉश कर लेती हूँ। उसके बाद मैंने आटा गूँथना स्टार्ट कर दिया था। और ये तकरीबन 43 मिनट की वीडियो थी जो मैंने रिकॉर्ड की थी और एडिट करने के बाद मैंने इसको देखें 10 मिनट का कर लिया था। और मुझे ये सारे काम करते हुए तकरीबन ये पूरी वीडियो शूट करते हुए मुझे 1.5 घंटा लगा था। तो फीडर बॉयल हो गए थे, मैंने चूल्हा बंद कर दिया था। और यहाँ पे ना रात को हस्बैंड लेके आए थे फाल से, तो मैंने उनको कहा आपका तो गला ख़राब है, आप क्यों फाल से लेके आए हैं, आप तो इनका शरबत नहीं पी सकते। तो मैंने सोचा चले मैं ना इनको फ्रीज़ करके रख देती हूँ। तो मैंने इनको साफ़ करके ना तो फ्रीज़ करके रख दिया था। मैंने कहा जब ये ठीक होंगे ना तो फिर मैं इनको शरबत बना दूँगी। उसके बाद आटे को मैंने रेस्ट पे छोड़ा हुआ था, तो आटे को रेस्ट आ गया था तो मैंने उसको गूँद के ना तो फ्रिज में रख दिया था क्योंकि अभी मैंने नाश्ता नहीं बनाना था। बच्चों ने स्ट्रॉबेरी जूस पी लिया था और मैंने वाटरमेलन खा लिया था, तो इसलिए हमें अभी भूख नहीं थी। अब छुट्टियां हो गई हैं तो अब नाश्ता लेट ही हुआ करेगा। और जैसे मैं फ्रिज में कोई चीज़ रखने जाती थी तो मुझे कोई काम नज़र आ जाता था और मैं उठा के ले आती थी करने के लिए। तो मैंने वाटरमेलन यहाँ पे ना कट करके रख दिया था क्योंकि पहले वाला मैंने फिनिश कर लिया था।
तो कट करके रख दूँ तो बहुत अच्छा लगता है। एक तो जब भी आप फ्रिज ओपन करते हैं तो कोई चीज़ कट के ऐसे पड़ी होती है तो देखने में भी बहुत अच्छी लगती है और खाने को भी दिल करता है और खाई भी जाती है। तो चलते फिरते भी इस तरह से चीज़ खाई जाती है। अगर कट करके नहीं रखी हो तो फिर काफ़ी दिन गुजर जाती हैं, चीज़ फिर ख़राब भी हो जाती है। सम टाइम ऐसा होता है कि ख़राब हो जाती है तो नहीं खाई जाती। बस इसके अपील जो थे यहाँ पे मैं दिखा रही थी कि जो ग्रीन और येलो कलर का पार्ट होता है ना, ये इसके रेड होने की निशानी होती है कि जो वाटरमेलन है अंदर से रेड होगा और फुल पका हुआ होगा और नेचुरल तरीके से पका हुआ होगा। तो यहाँ पे आइस भी मैं निकाल के तो शॉपिंग बैग में डाल के रख देती हूँ आसानी के लिए। मैं तो इस तरह से काउंटर पे रख के ना तो बड़ा सा स्पून लेके उसको ठोक के जो है ना ठक ठक करके इस तरह से मैं बर्फ़ तोड़ती हूँ। तो आप मुझे कमेंट में बताइएगा कि आप अपने घर पे आइस को किस तरह से तोड़ते हैं। यहाँ पे मैं टिश्यू रोल को टिश्यू स्टैंड में लगा रही थी और अरीश कह रहा था कि मम्मा मैं आपकी हेल्प कर देता हूँ, लाए मुझे दें, मैं इसको स्टैंड में लगा देता हूँ। रात थोड़ी सी ग्रॉसरी करनी थी तो रात को तकरीबन 8 बजे लाइट गई हुई थी तो हस्बैंड कहते मैं आपको सामान ला देता हूँ। तो हमने कहा लाइट नहीं है तो हमें भी ले जाएं। मोस्टली ऐसा होता है कि मैं हस्बैंड को ही लिस्ट बना के दे देती हूँ, वही लेके आ जाते हैं क्योंकि मैं बच्चों के साथ नहीं जाती, बच्चे तंग करते हैं। लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रात को उन्होंने इतना तंग नहीं किया था। ग्रॉसरी रात को आई थी और सुबह सुबह काफ़ी सारा सामान मैंने इसमें से निकाल भी लिया था। वॉशरूम के लिए टूथपेस्ट और सोप वगैरह मैंने निकाल लिए थे और बच्चों के जूसेस वगैरह के जो थे वो भी मैं निकाल के ना फ्रिज में सेट कर दिए थे। तो उसके बाद ये थोड़ी सी ग्रॉसरी थी तो इसको मैंने ऑर्गेनाइज़ करना था। यहाँ पे ये बच्चों ने लिए थे फेस के लिए फ़ैन लिए थे। बच्चे जाएं और अपनी मर्ज़ी की चीज़ें ना लें, ये कैसे हो सकता है। यहाँ पे रीच अपना टूथब्रश दिखा रहा था। इन्होंने ज़्यादा तंग नहीं किया था, थोड़ी बहुत चूँचा की थी तो बस इन्होंने ये अपने लिए फेस फ़ैन ही लिए थे, ज़्यादा हमने इनको कुछ लेने नहीं दिया था। बस लेज़ वगैरह इन्होंने लिए अपने लिए और जूसेस के पैक लिए एंड दैट्स इट। ग्रॉसरी मैंने समेट ली थी, इतनी ज़्यादा ग्रॉसरी थी भी नहीं, थोड़ी सी चीज़ें थी जो लाने वाली थी, काफ़ी सारी चीज़ें जो मौजूद थी। मैंने ग्रॉसरी थोड़ी सी ज़्यादा की भी नहीं थी इसलिए कि अब समर वेकेशन स्टार्ट हो गई हैं तो हमने तो अम्मी की तरफ चले जाना है तो फिर इसलिए बाकी जो चीज़ें हैं वो ज़्यादा वो हम आके ही परचेज़ करेंगे। जिन चीज़ों की ज़रूरत होगी ना वो आके परचेज़ कर लेंगे। अच्छा, बाद में ना ग्रोसरी ऑर्गेनाइज़ करने के बाद मैंने करना था आलमंड बटर बनाना था और नाश्ता बनाना था। मैं उसकी भी वीडियो रिकॉर्ड करना चाहती थी लेकिन मेरे मोबाइल की स्टोरेज जो थी वो फुल हो गई थी तो बस फिर मैं वीडियो शूट ही नहीं कर सकी। तो फिर ये जो कल वाली वीडियो थी मैंने रिकॉर्ड की हुई थी, मैंने कल ये व्लॉग अपलोड करना था बट मैं नहीं कर सकी तो मैंने सोचा चले मैं आज इसके साथ अटैच करके ना तो अपलोड कर देती हूँ। यहाँ पे ना मेरे पास काफ़ी सारा स्टॉलर्स का कलेक्टर जमा हुआ था तो मैं चेक कर रही थी कि कौन सा ऐसा है जिसको मैं डोनेट कर दूँ और कौन सा ऐसा जिसको मैं ना घर पे अपने फ्रिज के ऑर्गेनाइज़र के लिए यूज़ कर लूँ। तो एक था पर्पल कलर का, वो थोड़ा गर्म स्टफ़ था, विंटर में लेने वाला था। वो मैं लेती नहीं थी, काफ़ी टाइम से था वो मेरे पास, मेरी शादी से पहले का था। तो एक दो बार ही उसको लिया था मैंने, उसको मैं लेती ही नहीं थी ना तो वो मेरे पास पड़ा हुआ था। बस मैंने सोचा कि मैं इसके अपनी फ्रिज के लिए ऑर्गेनाइज़र तैयार कर लेती हूँ। काफ़ी दिनों से मेरे माइंड में था कि मैं अपने फ्रिज का ऑर्गेनाइज़र तैयार करूँगी। जब मैंने अपने माइक्रोवेव का किया था ना तो तब से मैं इसका रेडी करना चाह रही थी। बस मैंने इसको प्रेस कर लिया था स्टॉलर को और अपने फ्रिज की ना मेजरमेंट मैंने कर ली थी। जो उसकी जो चौड़ाई थी ना वो 24 इंच थी और मैंने 25 रख लिया था, 1 इंच का मार्जिन ज़्यादा रखा था मैंने। बस इसको मैंने चौक के साथ मार्क कर लिया था और बाकी जो इसकी लेंथ थी ना तो उसको मैंने ये देखें इस तरह से फ़ोल्ड करके ना तो मैंने ये पॉकेट्स के लिए मैंने रखा था सारा। मैंने कट नहीं किया था कि मैं अगर कट करती तो फिर मुझे इसको फ़ोल्ड करना पड़ना था। मैंने कट नहीं किया था और ये इसके टसल्स अच्छे लग रहे थे। मैंने इसको इसी तरह रहने दिया था और बस एक बारीक सी सिलाई लगा ली थी ताकि ये बाहर की तरफ फोल्डिंग में जो है ना बाहर की तरफ अच्छे लगेंगे। और बस मैंने मेजरमेंट करके ना तो 7 इंच के डिस्टेंस पे मैंने इसको मार्क कर लिया था और सिलाई लगा ली थी और तकरीबन 4 पॉकेट्स रेडी हुई थी। 7 इंच की चौड़ाई से ना 4 पॉकेट्स रेडी हुई थी और पॉकेट्स की गहराई जो थी वो मैंने रखी थी 8 इंच। और यहाँ पे मैंने सिलाई करना स्टार्ट कर दिया था।
तो टाइम इतना नहीं लगा था, बस अच्छा लगता है जब घर में पड़ी हुई चीज़ से हम ज़ीरो कॉस्ट आइडियाज़ यूज़ करें, उसका डीआईवाई कर लें तो बहुत अच्छा लगता है। तो फ्रिज पे भी बहुत अच्छा लग रहा था। ऐसा होता था कि फ्रिज के ऊपर हम ऐसे ही काफ़ी सारी चीज़ें रख देते हैं जो देखने में बुरी लगती हैं और ऐसे मतलब कि बहुत उलझन सी फील होती है, तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो इसलिए ऑर्गेनाइज़र की पॉकेट्स में जो ये एक्स्ट्रा सामान जो है ना उसकी पॉकेट्स में आ जाएगा। यहाँ पे ये देखिए मैं किस तरह से इसका रेडी किया था माइक्रोवेव का। उसके बाद मैंने इसी तरह से अपने रेफ्रिजरेटर का भी ऑर्गेनाइज़र तैयार कर लिया है। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है। दोनों साइडों से मैंने पॉकेट्स रखी थी। अच्छा 4 पॉकेट्स मैंने रखी थी ना, तो एक एक पॉकेट जो थी ना मैंने वो अंदर की तरफ फोल्ड कर रही थी, क्योंकि इसकी चौड़ाई जो थी ना वो थोड़ी ज़्यादा हो रही थी। तो इस तरह से बस मैंने इसमें कुछ फ़ी वोचर रख दिए थे और ग्रोसरी की लिस्ट रख दी थी और कुछ ज़रूरी कीज़ हो गई और मास्क और ये कार्ड्स वगैरह, इस तरह की चीज़ें जो फ्रिज के ऊपर पड़ी रहती थी। अब फ्रिज के ऊपर कुछ भी नहीं होगा और ये साइड्स पॉकेट्स में ही होंगी इस तरह की एक्स्ट्रा चीज़ें। इवन कि अब तो हस्बैंड भी अपनी ज़रूरी चीज़ें जो होती हैं ना 1-2 पॉकेट से निकलती हैं ना, तो वो इस तरह से इसमें रख देते हैं पॉकेट में। तो कोई मेडिसन जो आप डेली बेस पे खाते हैं वो भी आप फ्रिज के ऑर्गेनाइज़र में रख सकते हैं, क्योंकि इसका फ़ायदा ये है ना कि फ्रिज हर टाइम मतलब यूज़ होती रहती है, आप इसके पास से हर टाइम गुजरते हैं। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।